السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صلة الأرحام رشتوں کو جوڑنا صلة رحمي قال الله تعالى واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اس خدا سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے اپنے حق مانگتے ہو اور رشتے اور قرابت کے تعلقات کو بگاڑنے سے پرہیز کرو۔ صلہ کا لفظی معنی ہوتا ہے جوڑنا اور ارحام رحم کی جمع ہے، ارحام رحم کی جمع ہے، اور رحم یا رحم دونوں طرح پروناؤنس کیا جاتا ہے۔ ووم کو کہتے ہیں بچہ دانی، جہاں دنیا میں آنے سے پہلے بچہ پرورش پاتا ہے، اور اس کا معنی رشتہ داری بھی ہے، قرابت داری، ریلیشن شپ۔ تو صلۃ الارحام کا معنی ہوا رشتوں کو جوڑنا، کیونکہ رشتے کس سے وجود میں آتے ہیں؟ رحم سے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دنیا میں ہر دور میں بہت سے لوگ پیدا کیے، اور جیسا کہ یہ سورت النساء کی پہلی آیت ہے تو اس کے آغاز میں کیا فرمایا، یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء۔ اے لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان یعنی آدم علیہ السلام سے بنایا، اس سے پیدا کیا، وخلق منہا زوجہا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا یعنی حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، پھر ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں دنیا میں پھیلا دیے۔ تو انسانیت کا آغاز کہاں ہوا؟ آدم اور حوا سے۔ رشتے کیسے وجود میں آئے؟ حوا کے وجود سے۔ تو یہاں سے لفظ ارحام نکلا ہے، اور پھر خاص طور پر ارحام کے بارے میں اللہ سے ڈرنے کی بات کی گئی ہے۔ واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، الذی تساءلون به، جس کے نام سے تم ایک دوسرے سے اپنے حق مانگتے ہو، والارحام، اور رشتہ داریوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو، یعنی ان کو بگاڑنے سے، انہیں خراب کرنے سے پرہیز کرو، ان کا حق ادا کرو۔ تو بات یہ ہے کہ دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں یہ ایک بہت بڑا کنبہ ہے، اٹس اے بگر فیملی، اور سب کے سب کس کی اولاد ہے؟ آدم اور حوا کی۔ ہاں کوئی کالا ہے یا گورا ہے، عرب ہے یا اجمی ہے، کوئی بھی جو ہے، اس وقت بھی آپ سب جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو کسی نہ کسی کنیکشن میں دور پار ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں۔ لیکن صلۃ الارحام میں جو ترتیب ہے وہ ہے الاقرب فالاقرب۔ صلہ رحمی کا آغاز کہاں سے ہوگا؟ قریب ترین رشتوں سے ہوگا، معروف، جانے پہچانے، نون، فیملیئر اور قریب، اور پھر اس کا سلسلہ آگے بڑھتے بڑھتے پوری انسانیت تک چلا جاتا ہے، پھر ان کے اپنے حقوق ہیں۔ اسی لیے دوسری آیت میں کیا فرمایا، والذین یصلون ما امر اللہ بہ ان یوصل، کہ وہ لوگ جن کی روش یہ ہوتی ہے کہ اللہ نے جن جن روابط کو برقرار رکھنے کا حکم دیا ان کو برقرار رکھتے ہیں، ان کو جوڑ کر رکھتے ہیں، اور اس کے برعکس مفسدین کون ہوتے ہیں، فاسقین کون ہوتے ہیں؟ ویقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل، جو کاٹتے ہیں اس کو جسے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے۔ تو بات شروع ہوتی ہے بلڈ ریلیشن سے، اور پھیلتے پھیلتے اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے پوری نسل انسانی کو، اور تمام نسل انسانی سے ہمارا کسی نہ کسی درجے کا ایک رشتہ ہے، ایک تعلق ہے، ایک خاموش عہد ہے۔ کوئی بھی معاشرہ، کوئی بھی سوسائٹی اس وقت ترقی کرتی ہے، اس وقت فلاح پاتی، کامیاب ہوتی ہے جب اس کے رہنے والے باہم ایک دوسرے کے ساتھ کیے ہوئے عہد، جو زبان حال سے ہوں یا زبان قال سے، ان کو پورا کرنے والے ہوں۔ تو ما امر اللہ بہ ان یوصل میں تمام قسم کے تعلقات آ جاتے ہیں،
जिनका लिहाज रखने का हमें हुक्म है। तो तमाम इंसानों के साथ, खा वो कोई भी हो, अपनों से शुरू होकर गैरों तक और दूर दराज तक जो भी कोई हो, उसके साथ हमारा ताल्लुक इस्लाह की बुनियाद पर होना चाहिए, फसाद की बुनियाद पर नहीं। तामीरी रवैया होना चाहिए, तखरीबी नहीं। बनाने की फिक्र करनी चाहिए, बिगाड़ने की नहीं। हमारे मिजाज में जोड़ने का अंसर गालिब होना चाहिए, तोड़ने का नहीं। इस्लाम हमसे क्या तकाजा करता है? जोड़ने का। والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل, कि हम जोड़ने वाले बने, ताल्लुकात को तोड़ने वाले, खराब करने वाले, बिगाड़ने वाले नहीं। तो गोया इंसानी रवैयों में दो तरह के रवैये, एक रवैया है जिसको आप जोड़ना कह सकते हैं और दूसरा है जिसे आप काटना कह सकते हैं, वसल और कता, जोड़ना और तोड़ना, मिलाना और काटना। या तो आप उन लोगों में से हैं जो ताल्लुकात को बनाकर रखते हैं, या फिर उनमें से जो उनको काटते हैं, खत्म करते हैं। जोड़ने के लिए भी कुछ क्वालिटीज चाहिए और तोड़ने वालों की भी कुछ खसूसियात होती। इनकी रोशनी में हम अपना जायजा ले सकते हैं कि हम किस कैटेगरी में शुमार होते हैं, जोड़ने वालों में या काटने वालों में। हाँ, वो बात अपने वालिदैन और औलाद की हो या फिर आदम की औलाद की हो, यानी इसका इतलाक सबसे पहले तो अपनी औलाद और अपने वालिदैन पर होता है, लेकिन बड़े रिलेशनशिप में किसकी औलाद पर? आदम की औलाद पर होता है। जोड़ने के लिए किन खसूसियात का होना जरूरी है इंसान में, कौन सी चीजें हैं जो जोड़ने का सबब बनाती है और कौन सी चीजें हैं जो काटने का। आम जिंदगी में आप देखिए, किसी चीज को जोड़ने के लिए जो चीज इस्तेमाल होती है उसके बरक्स काटने के लिए दूसरी चीजें इस्तेमाल होती हैं। मसलन कोई कागज का टुकड़ा है, जोड़ने के लिए क्या इस्तेमाल होता है? ग्लू या स्टेपलर या पेन या कोई भी ऐसी चीज, और काटने के लिए कैंची या ब्लेड है। दोनों चीजें, ग्लू होगी तो कागज जुड़ जाएंगे, कैंची होगी तो कागज कट जाएंगे। इसी तरह रिश्तों को जोड़ने के लिए भी एक चीज चाहिए और काटने के लिए भी एक चीज चाहिए। आपके ख्याल में वो कौन सी चीज है जिससे इंसान बाहम जुड़ते हैं, और वो कौन सी चीज है जिससे इंसान कटते हैं? ग्लू और कैंची की मिसाल से समझाइए। जोड़ने वाली चीज, क्या चीज जोड़ती है? मुझे वो चीज चाहिए जिससे लोग जुड़ा करें, और वो बात चाहिए कि जिससे लोग कटते हैं तो उससे हम बच सकें। मोहब्बत जोड़ने वाली चीज है, ग्लू की तरह। किसी को भी आप मोहब्बत देंगे, उससे मेहरबानी का सलूक करेंगे, उसकी गलतियों से दरगुजर करेंगे, नरमी से पेश आएंगे, काइंडनेस और केयर का रवैया होगा, तो बगैर किसी बड़ी एफर्ट के लोग आपके करीब आने लगेंगे, जुड़ने लगेंगे। और उसके बरक्स नफरत, सख्त मिजाजी, हार्शनेस, बदअखलाकी, बदतमीजी, ये तमाम चीजें ऐसी हैं कि जिससे करीब से करीब तरीन दोस्त भी जुदा हो जाते हैं। और ये दो मुख्तलिफ तरह की खसूसियात हैं। मोहब्बत और नफरत बराबर नहीं, मेहरबानी और सख्ती बराबर नहीं, गुस्सा और नरमी बराबर नहीं। तो ये दो मुख्तलिफ तरह के रवैये हैं। हम सब अपने रवैये पर गौर करें। जब लोग मिलजुल कर रहते हैं तो ऐसा नहीं हो सकता कि हर वक्त लोग हमारी मर्जी के मुताबिक ही चलें। ऐसा नहीं हो सकता। बहुत से मौके ऐसे आएंगे दिन में कि जिसमें ना चाहते हुए भी ऐसी सिचुएशन सामने आ जाएगी कि जिससे दूसरे से आपको इख्तलाफ होगा, शिकायत होगी, खफगी होगी, नाराजगी होगी। ऐसे में हमारे पास फिर एक डिसीजन का वक्त होता है, या तो काट दें और या फिर जोड़ दें। उसमें कटना कैसे होगा और जुड़ना कैसे होगा? सिर्फ उस वक्त जुड़ सकते हैं जब दरगुजर करें, दिल बड़ा करें। और काटने के लिए तो कुछ मुश्किल नहीं, तोड़ना तो बहुत आसान होता है, एक ठोकर काफी होती है। और फिर ऊपर से ये कि शैतान भी हर वक्त फूट डलवाने की कोशिश में होता है। कुरान ने एक नुस्खा बताया, कुल इबादी यकूल लती ही अहसन इन शैतान यंजग बैनहुम, मेरे बंदों से कहो वो बात किया करें जो सबसे अच्छी हो।
अल्लती ही अहसन, अगर ऐसा नहीं करोगे तो क्या होगा, इन शैतान यंज़ग बैनहुम, शैतान उनके दरमियान फूट डलवा देगा, फसाद पैदा कर देगा। तो जोड़ने वाली चीजों में सबसे पहली चीज मोहब्बत है, और मोहब्बत वो नहीं जो कोई दे तो हम दें, कोई दे या ना दे हम जुड़ने वाले बने। क्योंकि एक हदीस में क्या आता है कि मैं उससे जुड़ूं जो मुझसे कटे, क्योंकि किसी को तो आगे बढ़ना ही होगा ना। तो यहाँ पर सिलतुल अरहाम में जब रिश्तेदारों से जोड़ने की बात है खास तौर पर, और करीबी रिश्तेदारों से, तो उसमें फिर खास तौर पर क्या चीजें चाहिए, मोहब्बत, नरमी, खैरखाही, वाजिब और मुस्तहब हुकूक की अदायगी। वाजिब कौन है, जो अल्लाह की तरफ से लाजिम है कि ये तो हक देना ही है, चाहे दूसरा तुम्हें दे या ना दे। और कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो मुस्तहब के दर्जे हैं, पसंदीदा हैं, दो तो बहुत अच्छा, अगर नहीं दे सकते तो भी कोई बात नहीं। फिर ये कि उन पर खर्च करना, माल खर्च करना जो है ये एक बहुत बड़ा जरिया है, दूसरे की जरूरियात का ख्याल करना एक बहुत बड़ा जरिया है ताल्लुकात को जोड़ने का, दिलों को नरम करने का, दूसरों की गलतियों को माफ करना। यानी रिश्तेदारों से अगर आप जोड़ना चाहें तो क्या करना होगा, उन पर खर्च करना होगा, उनकी गलतियों को माफ करना होगा, उनकी हाजतों को पूरा करना होगा, जरूरियात का ख्याल रखना होगा, उनसे तकलीफ दे चीजों को हटाना होगा और फायदेमंद चीजों को उनकी तरफ ले जाना होगा। अरबी में कहते हैं दफ़ उज़रर का क्या माने, कोई भी चीज जो उन्हें नुकसान देने वाली है उसको दूर करना, और कोई भी चीज जो उन्हें फायदा दे सकती है उसको उनकी तरफ ले जाना। और फिर आम अखलाक के जो रवैये हैं, तलाकतुल वज जिसको कहते हैं, यानी कि खंदा रुई, खंदा पेशानी, अच्छी तरह खुले दिल से मिलना, एहतराम करना, ये तमाम चीजें फिर उसमें आ जाती हैं। तो सिलतुल अरहाम उन चीजों में से है जो इंसान के लिए दुनिया और आखिरत के फायदे लाता है, और जिसका हुक्म अल्लाह ने बारहा दिया है। इसका अंदाजा आप इससे कर सकते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी तबलीग का आगाज किया था, दीन को फैलाना शुरू किया था, तो सबसे पहले किस से शुरू किया, अपने घर से, अपने रिश्तेदारों से। पहला पैगाम जो आपने दिया वो हजरत खदीजा को था, और फिर हजरत खदीजा के साथ साथ दीगर करीबी लोग, अल अक्रब फल अक्रब, फिर अपने खानदान के लोगों को जमा किया और उनमें से एक एक का नाम लेकर उनको अल्लाह के अजाब से डराया। फिर इसी तरह हम देखते हैं कि कुरान मजीद में जब रिश्तेदारों के हुकूक का जिक्र आता है तो अल्लाह की इबादत के बाद माँ बाप का जिक्र है, और फिर फौरन बाद रिश्तेदारों का जिक्र आता है। कोई आयत याद है आपको, वाबुदुल्लाह वला तुशरिकु बिही शैया वबिलवालिदैनि एहसाना वबिज़िल कुर्बा, 11 मकामात पर ज़विल कुर्बा या ज़विल अरहाम का जिक्र आता है कि उनके साथ अच्छा सलूक करो, क़राबतदारों के हुकूक को सामने रखो। और फिर हम देखते हैं कि हिरकल के दरबार में जब अबू सुफियान से पूछा गया कि तुम्हारा ये साथी किस बात का हुक्म देता है, क्या है उसकी तालीमात, क्या हुक्म देता है, तो तौहीद का जिक्र करने के बाद उसने कहा, वयअमुरुना बिस्सलाति वस्सिद्क़ि वलअफ़ाफ़ि वस्सिलति, क्या क्या चीजें, वयअमुरुना बिस्सलाति, सबसे पहले अल्लाह की इबादत नमाज, व सिद्क सच्चाई, वल अफाव पाकदामनी, व सिला और रिश्तेदारों से हुस्न सुलूक। एक सहाबी है अम्र इब्ने अंबसा, पहली दफा जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करते हैं तो उनसे पूछते हैं, आप क्या पैगाम लेकर आए, आपका मैसेज क्या है, आप क्या देना चाहते हैं लोगों को, आप क्या सिखाते हैं, आपको किस चीज के साथ भेजा गया है, क्या देकर भेजा गया है। तो दूसरी चीजों के साथ आप जिस चीज का जिक्र करते हैं और नंबर वन पे जिक्र करते हैं, वो अरसलनी बिस्सलती, कि मुझे सिला रहमी के साथ भेजा गया, कि मैं रिश्तेदारों के साथ जोड़ कर रखूं, उनके हुकूक अदा करूं, अरसलनी बिस्सलती। तो गोया दीन इस्लाम की जो नुमाया खसूसियात हैं, अहम तालीमात हैं, अल्लाह की इबादत के बाद जो अहम तरीन करने का काम है, वो इंसानी ताल्लुकात की भलाई है, उनकी खैरखाही है,
اور انسانی تعلقات میں بھی سب سے پہلے الاقرب فالاقرب، سب سے پہلے قریب ترین کا حق ہے، اور قریب ترین میں رشتہ دار آتے ہیں، اور والدین کے بعد پھر اولاد اور دیگر رشتہ دار. اور حکم کیا ہے کہ ان کے ساتھ جوڑ کے رکھو. جب یہ کہا گیا ارسلنی بالصلتی کہ مجھے صلہ کے ساتھ بھیجا گیا ہے، تو کیا معنی اس کا؟ کہ مجھے حت الوسع رشتہ داروں کے ساتھ جڑ کے رہنا ہے، میل ملاپ رکھنا ہے، تعلق رکھنا ہے، ان سے کاٹنا نہیں ہے. کیوں؟ جہاں رشتہ داروں کے ساتھ یا قریب ترین، کیونکہ اقرب کی بات ہو رہی ہے، اور ذوی القربا کا معنی بھی یہی ہے، اور عموماً خاندان کے اندر ہی انسان رہتا ہے، اور قریب ترین لوگ جو ہیں ان کے ساتھ اگر آپ کے تعلقات اچھے نہیں، تو بلا وجہ کی ہر وقت ایک بے چینی اور ایک غم اور دکھ اور ٹینشن اور ایک تکلیف رہتی، اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ انسان کوئی بھی کام ٹھیک سے نہیں کر سکتا. یعنی دنیا میں جتنے بھی مسائل ہیں، اگر دیکھا جائے کہ ہر ایک اگر اپنی فیملی کا ہی ذمہ لے لے، ہر ایک اس کو ہی لک آفٹر کرنا شروع کرے، اور خرابی کرنے والوں کو پکڑے اور ان کی اصلاح کرے، تو بہت سے کرائمز اور خرابیاں خود بخود ختم ہو سکتی ہیں. خون کے رشتوں کا باہم ایک عجیب سا تعلق ہوتا ہے، ایک کشش ہوتی ہے ان کے اندر، اور وہ مختلف طریقوں کے ساتھ آپ کی بھلائی کرتے ہیں، اور اگر جواب میں ان کے ساتھ بھلائی نہ کی جائے، تو پھر انسان وہ جو ایک احترام کا سلسلہ یا ڈوری جڑتی ہے نا پہلی، یعنی جو پہلا قطرہ ہے، وہی نہیں گرتا. یعنی اگر قریب ترین کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں، تو دور والوں کے آپ کہاں سے خیرخواہ ہو سکتے ہیں؟ وہ جن کے آپ پر احسان ہیں، اگر ان کو ہی ری پے نہیں کر رہے، تو باقیوں کے ساتھ آپ کیا کریں گے؟ باقی نسل انسانی کی خیرخواہی اس طرح ہو ہی نہیں سکتی. تعلقات کی خرابی دین کو مونڈ دیتی ہے، دین کا صفایا کر دیتی ہے، تو وہ خرابی کہیں بھی ہو اور خصوصاً اگر خاندان کے اندر ہو، تو بہت سی مشکلات کا آغاز وہیں سے ہوتا ہے. بڑوں میں اگر ہو اور پھر اپنے خاندان کا احترام نہ ہو، تو باقی نسل انسانی کا کیا احترام ہو؟ یعنی احترام خاندان دراصل پہلا قدم یا پہلی سیڑھی ہے احترام انسانیت کی طرف. جس کو خاندان کا احترام آ گیا، وہ نسل انسانی کا بھی احترام کرے گا. یعنی چھوٹے کنبے کے ساتھ بنانا آ گیا، تو بڑے کے ساتھ خود ہی اچھے تعلقات ہو جائیں. حدیث دیکھتے ہیں. عن عائشة رضی اللہ عنہا زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الرحم شجنة فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم شاخ ہے، جو شخص اس سے ملے میں اس سے ملتا ہوں، اور جو اس سے قطع تعلق کرے میں اس سے قطع تعلق کرتا ہوں. یہ بخاری کی روایت ہے، اور یہ مختصر روایت ہے جس کی وضاحت ایک اور روایت کرتی ہے، اور وہ روایت بھی کچھ یوں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی، کہ ان اللہ خلق الخلق، کہ اللہ تعالی نے مخلوق کو پیدا کیا، حتی اذا فرغ من خلقه، جب وہ اس کی تخلیق سے فارغ ہو گیا، قالت الرحم، تو رحم نے کہا، هذا مقام العائز بك، یہ مقام ہے، جگہ ہے، موقع ہے تیری پناہ لینے والے کا، من القطیعتی، قطع رحمی سے. قال نعم، اللہ تعالی نے فرمایا، ہاں، اما تردینا، کیا تو راضی نہیں ہے، ان اصل من وصلکی، کہ میں اسے جوڑوں جو تجھے جوڑے، واقطع من قطعکی، اور اسے کاٹ دوں جو تجھے کاٹے. قالت بلا، رحم بولی، کیوں نہیں یا رب، اے رب. قال هو لکی، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وہ تیرے لیے ہے، یعنی تیری یہ بات سن لی گئی اور تیری دعا قبول کر لی گئی، اور تو نے اپنا مقدمہ جیت لیا، یعنی فیصلہ تیرے ہی حق میں. هو لکی کا کیا مطلب ہے؟ فیصلہ تیرے حق میں، جو تو نے کہا وہی ہوگا. حدیث کی لفظی وضاحت کے ساتھ ساتھ اس حدیث کو مزید آپ کے سامنے رکھتی ہوں. عن عائشہ، حضرت عائشہ سے روایت ہے، رضی اللہ عنہا، رضی اللہ عنہا سے، زوج النبی، جو زوجہ ہیں یا بیوی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، عن النبی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتی ہیں، قال، آپ نے فرمایا،
अर्रहमो रहम रिश्तेदारी शिजनतुन। ये जो शिजना लफ्ज है ये शाख के लिए इस्तेमाल होता है लेकिन सादी शाख के लिए नहीं बल्कि पेचीदा या उलझी हुई शाख वादी के रस्ते के लिए भी आता है। उलझी हुई पेचीदा टहनी, कुछ टहनी होती है ना बिल्कुल सीधी और कुछ होती है जो ऐसे पौधे देखे ना आपने जिनके गोल गोल घूम रही होती टहनी या उससे भी ज्यादा ही नहीं थिक भी होती है और एक दूसरे में गुंजी भी होती है। तो रहम जो है शिजनतुन है यानी एक शाख की तरह है। शाख से क्यों तशबी दी? क्योंकि रिश्तेदारियां जो होती है ना उनको अगर आप एक पेपर पे लाना चाहें तो बिल्कुल एक ट्री बन जाएगा। तो ये शिजना शाख के लिए भी आता है और दरख्त का पेचीदा और उलझी हुई शाखों वाला होना भी होता है। यानी रहम क्या है? एक ट्री की तरह या एक शाख की तरह, क्योंकि उसके कई तरफ ताल्लुक होते हैं ना, दाएं भी बाएं भी ऊपर भी नीचे भी, तो उसके कई एक आगे ब्रांचेस होती हैं और वो एक दूसरे से मिली भी होती हैं। कभी आप रिश्ते बताने लगते हैं तो फिर क्या होता है, ये कौन है, ये फूफी की बेटी की नवासी है और ये फलां की फलां है, और फिर थोड़ी देर में आप फिर भूल जाएंगे कि अच्छा ये कौन है और वो कौन, उलझाव होता है उसमें है? तो उसी की तरफ इशारा किया गया कि ये शिजनतुन है। रिश्तेदारी जो है ये एक कॉम्प्लिकेटेड चीज है, यूं कह लीजिए सिंपल जबान में। और फिर फमन वसलहा, जो उसको जोड़ेगा, वसलतु मैं उसको जोड़ूंगा, ओमन कताहा कतातुहु तो जो उसको काटेगा मैं उसे काटूंगा, या मैं से मुराद अल्लाह सुभान व तआला है। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरअसल इस मुख्तसर हदीस में अल्लाह ताला ही से रिवायत कर रहे हैं क्योंकि इसकी वजाहत दूसरी हदीस से होती और मुस्नद अहमद में भी ये हदीस पाई जाती है। उसमें शिजना के साथ शिजनतुम मिनर रहमान आता है कि इन्नर रहम शिजनतुम मिनर रहमान तकूलु या रब्बी इन्नी ज़ुलिमतु या रब्बी इन्नी क़ुत्अतु या रब्बी, और फिर खामोश हो जाती है। फयुजीबुहा रब्बुहा अज़्ज़ा व जल्ला, तो उसका रब अज़्ज़ा व जल्ला यानी अल्लाह सुभान व तआला उसको जवाब देते हैं, अमा तरज़ीना क्या तू राजी नहीं, क्या तू खुश नहीं, अन अक़्ता मन क़ता'अकी कि मैं उसे काट डालूं जो तुझे काटे, वो असल अमन वसला की और उसे जोड़ दूं जो तुझे जोड़ के रखे। तो यहां भी शिजना का माना क्या है कि रहम जो है वो रहमान से बंधी हुई, यानी उसका ओरिजिन जो है वो रहमान है और रहमान अल्लाह ताला का खास नाम है, जाती नाम या सिफाती? सिफाती। तो इससे क्या पता चलता है कि जब शिजनतुम मिनर रहमान कहा गया तो ये इजाफत कौन सी इजाफत है? तशरीफी, इजाफत तशरीफी है, यानी अल्लाह सुभान व तआला ने रहम को बहुत इज्जत बख्शी है, उसका ताल्लुक अपनी सिफत के साथ जोड़ा, जात से नहीं। इसका ये मतलब खुदा न खास्ता हरगिज नहीं कि रहम जो है इसका ताल्लुक रहमान से है या अल्लाह ताला से और उसकी जात का हिस्सा, नो, जात का हिस्सा नहीं है। अल्लाह ने रहम को अहमियत देने के लिए इसका ताल्लुक अपनी सिफत रहमान से जोड़ा है, यानी रहम और रहमान का ओरिजिन एक ही है, जिसकी वजाहत एक और हदीस में होती है। हदीस में आता है, तिर्मिजी की रिवायत है, अनर रहमान मैं रहमान हूँ, खलकतुर रहम मैंने रहम को पैदा किया, व शक्कतु लहा और मैंने मुश्तक किया निकाला, मिन इस्मी उसका नाम अपने नाम से, यानी मैंने उसका नाम अपने नाम पर रखा, रहमान से उसको रिलेट किया, फमन वसलहा वसलतुहु तो जो उसको जोड़ेगा मैं उसे अपने से जोड़ूंगा, ओमन कताहा बततुहु या कतातु की बजाय क्या लफ्ज आता है? बततुहु तो जो उसको काटेगा मैं उसे काटूंगा, माना वही है। तो मफहूम क्या है दरअसल हदीस का कि जो शख्स रिश्तों को जोड़े वो अल्लाह से करीब होता है, अल्लाह से जुड़ता है, और जो रिश्तों को काटे वो अल्लाह की रहमत से दूर हो जाता है। तो मुराद इससे क्या है? शक्कतु लहा मिन इस्मी कि मैंने रहम का लफ्ज रहमान से मुश्तक किया है, यानी रहम का ताल्लुक रहमान से है, यानी नाम भी जुड़ा हुआ है। तो इसी तरह जो शख्स रहम या रिश्तेदारी का पास रखेगा वो अल्लाह से जुड़ेगा, अल्लाह के करीब और पसंदीदा तरीन बंदों में से होगा, और जो उसे काटेगा वो अल्लाह से दूर हो जाएगा या दूर कर दिया जाएगा। इससे क्या बात पता चलती? अल्लाह से जुड़ना, अल्लाह के करीब होना और अल्लाह से दूर होना, और फिर खास तौर पर अल्लाह की रहमत से, क्योंकि रहम
रहमान से है ना, तो फिर किस से जुड़े? रहमत से। अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक कौन है? जो रिश्तों को जोड़ने वाला है। और अल्लाह की रहमत से दूर कौन है? जो रिश्तों को तोड़ने वाला है। बुनियादी तौर पर अल्लाह सुबहान तआला ने इंसान को इज्जत बख्शी, इंसान का एक एहतराम रखा है। अल्लाह के पसंदीदा बंदों में से वो हैं जो इंसानियत का एहतराम करें, एक दूसरे के साथ शराफत से जीना जाने, जिए और जीने दें, एक दूसरे को इज्जत दें, एक दूसरे को मोहब्बत दें, एक दूसरे के साथ खुशी से रहें, खुश रहें और खुश रखें, और एक दूसरे की गलतियों से दरगुजर करें, क्योंकि गलतियां सब में हैं, कोई भी पाक नहीं है उनसे। देखिए, जमीन की हर चीज किसके लिए? किसके लिए? इंसान के लिए। इससे आप अंदाजा लगे कि इंसान कितना मोहतरम है। और हर वो इंसान जो इंसानों की भलाई के लिए कुछ करे, इंसानों को फायदा पहुंचाए, इंसानों का खैर ख्वाह हो, वो अल्लाह का पसंदीदा बंदा है। और इंसानों में से भी वो इंसान जो करीब तरीन को फायदा पहुंचाए, वो ज्यादा करीब है अल्लाह के। और करीब तरीन का हक किस लिए रखा? क्योंकि उनका एहसान होता है इंसान पर, वो उस पर हक रखते हैं। और वो इंसान ताल्लुकात के एतबार से कामयाब इंसान नहीं जो अपने करीब तरीन से ताल्लुक रखना ना जाने, उनसे ही ना बनाना जाने। और इंसान की आजमाइश भी सबसे ज्यादा करीब तरीन के लोगों से होती है, मुश्किलात भी वहीं ज्यादा पेश आती हैं। जो दूर है, तो कहते हैं दूर के ढोल सुहाने, जो दूर है, जिनसे आपका ताल्लुक वास्ता रिश्ता ही कोई नहीं, उनको तो आप दूर दूर से सलाम करेंगे, दूर से अप्रिशिएट करेंगे, दूर से आपको बहुत खूबसूरत चीज नजर आएगी। किसी भी चीज को जब आप मैग्नीफाइंग ग्लास से देखते हैं तो कैसे लगती, उसकी असलियत नजर आती है, और फिर वो बदनुमा लगने लगती। लेकिन जब दूर से देखते हैं तो बड़ी खुशनुमा नजर आती। किसी बाग को आप दूर से देखें तो आपको बहुत अच्छा लगता है, कहते हैं घास इतना खूबसूरत लगता है, दिल चाहता है जाके वहां लेट जाए या नमाज पढ़े, लेकिन जब उस पर चलने लगते हैं, करीब जाते हैं, तो बिल्कुल ही वो उसका वो पर्सपेक्टिव बदल जाता है, लुक ही बदल जाती है। फिर आप ढूंढते रहते हैं, अच्छा यहाँ बैठे या वहां या वहां या वहां, सिलेक्शन में मुश्किल हो जाती। तो ये हकीकत है कि जो करीब की चीजें होती हैं उनकी खामियां या उनकी खूबियां ज्यादा नजर आती हैं। तो यहीं से इंसान का टेस्ट शुरू होता है कि जिस चीज की खामी उसे नजर आ रही है, जहां गलती उसको नजर आ रही है, उसे देखने के बावजूद कौन है जो उससे दरगुजर करे, कौन है जो उसको माफ करे, कौन है जो उससे दरगुजर करके अल्लाह के हुक्म को सामने रखे और ताल्लुक को फिर भी जोड़ कर रखे। क्योंकि जोड़ने वाला वो नहीं जो बदले में जोड़ता है, जोड़ने वाला वो है जो काटने वाले से जुड़ता है। जोड़ने का अमल क्या, अगर जरा गौर करें ना, जोड़ना, जोड़ा जाता किसको है? जो पहले से जुड़ी हुई चीज, जो चीज पहले से जुड़ी हुई है। उसमें आप देखें कि अगर एक चीज है वो पहले से जुड़ी है तो आप क्या जोड़ रहे हैं, और अगर ये चीज इससे अलग हो जाए तो फिर आप उसको जोड़ने की कोशिश करते हैं। तो इसको जोड़ना, इसको सिला कहते हैं, क्योंकि हर लम्हा इस बात का इस्तेमाल होता है कि कोई ना कोई बदगुमानी पैदा हो जाए, कोई ना कोई मुश्किल पैदा हो जाए, और फिर इंसान उसको रिपेयर करता रहे। इन ये ऐसे तालों के जो हर वक्त खुलने को तैयार है, हर वक्त टूटने के लिए तैयार है, हर वक्त अलग होने की सोचते हैं, तो फिर उनको पकड़ पकड़ के वापस मिलाते रहना, इसका नाम है सिलाए रहमी। जोड़ने के अमल को थोड़ा सा गौर करें। मसलन कपड़ा कभी सिया आपने? जब कपड़े को सीने लगते हैं तो दो हिस्सों को जोड़ते हैं तो किस किस चीज का लिहाज रखते हैं? अदल इंसाफ भी आता है फिर इसमें बराबर वो। और ऐसा नहीं होता कि जब आपने दो रख दिया और चला दी मशीन और जुड़ता चला जाएगा, क्या करते हैं? हर थोड़ी देर के बाद आप उसको सीधा करते हैं, हर थोड़ी देर के बाद उसे करते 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 करते, हत्ता कि आखिर में भी अगर आप गाफिल हो ना, वहां भी टेढ़ा हो जाता है मामला। और सीधी सिलाई तो एक पूरा मरहला है जो कुछ महारत के बाद ही आती, शुरू में नहीं आती। इसी तरह कोई कभी टूटा हुआ बर्तन जोड़ा, कभी ग्लू लगा के दो चीजों को इकट्ठा किया होगा, कभी पेपर के साथ पेपर जोड़ा, स्टेपल किया, पेन लगाई, किस चीज का ख्याल रखना होता है? बहुत एहतियात का मामला होता है जो आपकी तवज्जो मांगता है। आंखें बंद करके जोड़ने का काम नहीं हो सकता, गफलत में नहीं हो सकता, इसके लिए आपको शौरी कोशिश करनी पड़ती, फिर जुड़ता है। ईंटों को बाहम जोड़ने का काम देख लें, किसी भी चीज को कितने तरफ से देखते हैं ना। मसलन अगर इस मेज की टॉप ही इसके ऊपर नीचे के ढांचे पे जोड़नी हो तो ऐसे तो नहीं ला के बस रख देंगे तो वो
कहाँ कहाँ से आप उसके एंगल से देखेंगे, राइट से देखेंगे, लेफ्ट से देखेंगे, ऊपर से नीचे बराबर हो गई, फिर जाके उसके ऊपर के, फिर बाजू का जोड़ने के लिए कहा था प्रेशर डालना पड़ता है। अगर आप एक तरफ प्रेशर ज्यादा डालते हैं दूसरी तरफ, तो फिर क्या होता है, वो खत्म हो जाता है। यानी बहुत से हीले करने पड़ते हैं चीज को जोड़ने, एहतियात भी होती है, कॉन्शियस होना होता है, मुख्तलिफ तरीके अख्तियार करने होते हैं। और बाजू का तो हमने देखा होगा, एक चीज जोड़ते हैं, थोड़ी देर बाद देखते हैं वो टूटी पड़ी होती है या वो फिर उखड़ जाती है। अक्सर ऐसा होता है ना, एक दफा कोई चीज उखड़ जाती है, कई दफा आप उसको जोड़ते रहते, फिर थोड़े दिन फिर उखड़ जाएगी, टेप लगा के जाते हैं, फिर थोड़ी देर में टेप वापस, कभी गर्मी ने उसको खराब कर दिया, कभी सर्दी ने कड़ा दिया, खराब हो गई। तो जो ही मौसम बदलता है, हालात बदलते हैं, कुछ तब्दीलियां आती है, तो क्या होता है, फिर गड़बड़ शुरू हो जाती है। तो ये ताल्लुक कहा था, ऐसे नहीं कि एक दफा आपने जोड़ दिए, आपने एक दफा किसी की दावत कर दी या किसी को बुला लिया या किसी को तोहफा भेज दिया या किसी को खत लिख दिया या फोन कॉल कर दी और अब आप क्या समझे और अब जुड़ गया सब कुछ। नहीं, इसके साथ मुसलसल कोशिश करनी पड़ती है, इसको तरोताजा रखना पड़ता है। हदीस में था अबुल्लुहा बिबलालिहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बारे में फरमाया अबुल्लुहा बिबलालिहा। बलल और बेलाम लाम जो है इसमें माना होता है कि इन्हीं किसी चीज को फ्रेश रखने का और ताजा रखने के, छिड़काव दे के उसको। कभी आपने सब्जी वालों को देखा होगा क्या करते हैं, स्प्रिंकल करते, छिड़कते रहते, ये छिड़काव उसको ताजा रखता है। और छिड़काव छोड़ दे मुरझा जाती चीज। तो रिश्तों को जोड़ने के लिए भी बार बार छिड़काव देना पड़ता है, टाइमली जोड़ना पड़ता है। अगर आप उनको इन टाइम नहीं करेंगे, वो पानी नहीं देंगे पौधों को, मुरझा जाएंगे, कील ठोकने पड़ते हैं, वो भी तकलीफ दे अमल होता है। सीजनल जाना ये पेचदार टहनी है, मुख्तलिफ दरख्तों की टहनियां मुख्तलिफ तरह की होती है। जाके किसी भी पौधे को आप देखें, हर पौधे का रंग अलग है। कद्दू की बेल में आप देखें टहनियां, वो शाखें और तरह की होंगी मुख्तलिफ पौधों की। यानी ये पेच दर पेच है। रिश्तेदारियां क्या है, सीधी चीज नहीं है, ये बड़ी टेढ़ी चीजें हैं। यानी पेचदार चीज है, हमदार चीज है। अगली हदीस देखते हैं। عن جبير بن مطعم انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنه قاطع رواه البخاري كتاب الادب। سيدنا جبير بن مطعم رضي الله عنه से रिवायत है, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, उन्होंने यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कतई रहमी करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। लफ्जी वजाहत, अन जुबैर इब्न मुतअम, जुबैर बिन मुतअम रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, अन्नहु बेशक उन्होंने, समिअ सुना, अन्नबी या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकूलु फरमाते हुए, ला यदखुलुल जन्नत, ना दाखिल होगा जन्नत में, कातिउन कता करने वाला, कातिउ जन्नत में नहीं जाएगा। तो मामूली चीज नहीं है, यहां पर कातिउ रहम की बात नहीं आई, लेकिन अंडरस्टूड है कि रहम ही से आगाज है। और वैसे भी इंसानी ताल्लुकात में काटने वाला, तोड़ने वाला नापसंदीदा शख्स है। यानी दो रवैये, एक है कि लोगों को अपने से जोड़ के रखे, और एक क्या है, तोड़ दे, इससे भी काट ले, उससे भी रूठ जाए, उससे भी गाफिल हो जाए, उसको भी भुला दे। ये दो मुख्तलिफ एटीट्यूड होते हैं, एक है बनाना और एक है बिगाड़ना, एक है जोड़ना और एक है काटना। तो जो काटने वाले लोग हैं वो जन्नत के मुस्तहिक नहीं। जब जन्नत की बात आती है तो एक और हदीस में आता है, हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसे अमाल के बारे में बताइए कि जिन्हें मैं करूं तो मैं जन्नत में चला जाऊं। मुझे चंद एक ऐसी बातें बता दीजिए कि मैं वो करके जन्नत में बस पहुंच जाऊं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जिन बातों का हुक्म दिया वो क्या थी, अल्लाह की इबादत करो, शिर्क न करो, नमाज और जकात अदा करो, और सिला रहमी करो। बस पांच बातें बताई, अल्लाह की इबादत, शिर्क से परहेज, नमाज, जकात और सिला रहमी, तो तुम जन्नत में चले जाओगे। और यहां पर क्या फरमाया कि जो सिला रहमी ना करे वो जन्नत में नहीं जा सकता। यानी रिश्ते और खानदान के साथ बना के रखना, जोड़ के रखना जन्नत में ले जाने वाले कामों में से, और उनको तोड़ना नहीं, उनको नुकसान देना नहीं। दरअसल किसको नुकसान देना, खुद अपने आप को नुकसान देना है। मोमिन कौन होता है, मोमिन वो होता है जिसको
जो काम जब करना चाहिए वो उस वक्त वो कर ले। और ये कब होता जब अल्लाह की तरफ से बंदे को हिकमत नसीब होती है। तिल हिकमत मन यशाउ व मन युतल हिकमत फकद उतिया खैरन कसीरा। और हिकमत क्या? राइट टाइम पे राइट डिसीजन, किस वक्त क्या करना है मुझे, जहां पुख्तगी दरकार हो वहां पक्का हो जाए इंसान, फर्म हो जाए, इस्तकामत इख्तियार करे। जहां चुप रहने की जरूरत है वहां ऐसे खामोश रहे कि जैसे बोलना आता ही नहीं, और जहां बोलने की जरूरत है वहां चुप न रहे। जहां नरमी की जरूरत है वहां रेशम बन जाए, जहां सख्ती की जरूरत है वहां फौलाद बन जाए, जहां ठहरने की जरूरत है वहां रुक जाए, और जहां चलने की जरूरत है वहां रुके नहीं। तो मोमिन जानता होता है, उसे पता होता है किस वक्त उसको क्या करना है। खराबियां और फसाद कहां शुरू होते हैं? जब हम ये भूल जाते हैं कि किस वक्त हमें किस तरह रिएक्ट करना है, किस मौके पर क्या करना है। और ऐसा ही शख्स एक मैच्योर शख्स होता है। दो रवैये होते हैं ना, एक मैच्योर और एक इमैच्योर। मैच्योर कौन है? जो राइट टाइम पे राइट फैसला कर सके, किस वक्त क्या करना चाहिए। और इसी से आप अपनी जिंदगी को बेहद मुफीद बना सकते हैं। बहुत से लोग मुश्किल कहां करते हैं, मसलन सुबह सवेरे उठेंगे, अब वो इबादत का वक्त है, जिक्र का वक्त है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में हमें एक बेहतरीन रोल मॉडल दे दिया गया। आप क्या करते थे? जहां नहीं पता चलता फौरन देखो सीरत में क्या, आपने क्या किया इस मौके पे, क्या किया इस पे, क्या किया। बहुत से सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। कहां आप खामोश रहे, कहां आपने एक्शन लिया, कहां आपने क्या रवैया अख्तियार किया, किस वक्त में क्या काम किया करते थे। अगर हमारी जिंदगी उससे हटी हुई है ना, तो हिकमत से खाली। युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमता, हिकमत अगर सीखना है तो वहां से लो। अब बहुत से लोग हैं मतलब सुबह सवेरे जो इबादत का वक्त है उसको वो समझते हैं कि अब ये बड़ा फ्रेश वक्त है, लिहाजा कोई भी मनपसंद काम कर लो। इसीलिए आप देखें कि मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ तरह की रूटीन होती है उस वक्त। सब लोग इबादत के वक्त इबादत नहीं कर रहे होते। वो जो जिक्र का वक्त है उस वक्त बाज़ुकात लोग घरों में बुलंद आवाज में बातें शुरू कर देते, कोई फोन करना शुरू कर दे, किसी का फोन आ जाता है, ऐन दुनियावी बातें शुरू हो जाती है, जिस वक्त सारी मखलूक अल्लाह के जिक्र में लगी होती है। क्यों सुबह शाम की दुआएं सिखाएगी? वो जिक्र का वक्त है, वो याद ही नहीं। शाम का वक्त है, किसी खास काम का वक्त है, जिक्र का वक्त है, उस वक्त भी बातें के खत्म होने का नाम नहीं लेती। किस वक्त सोना चाहिए? सोने के वक्त जागते हैं, और जिस वक्त जागना चाहिए उस वक्त सोते हैं। तो ये सब क्या है? इमैच्योर रवैया। और जब इंसान की जिंदगी में कोई रूटीन ही नहीं, कोई तरीका ही नहीं, कोई सलीका ही नहीं, कोई प्रायोरिटीज ही नहीं, तो सक्सेस कहां से होगी, कामयाबी कहां से होगी? कहां माफ कर देना चाहिए, कहां बदला ले लेना चाहिए, कहां क्या करना चाहिए, ये सब जानने की जरूरत है। इसके बगैर तो फिर इंसान ऐसे हचकोले खाते ही जिंदगी बसर कर रहा है। और जब इंसान अल्लाह के लिए काम करने लगता है तो इनमें से कोई चीज भी मुश्किल नहीं रहती, कुछ भी मुश्किल नहीं। उसका हुक्म है, उसकी रजा है, कर लेते हैं, क्या मुश्किल है। ना कोई अना का मसला, ना कोई कॉम्प्लेक्स है, और ना ही कोई अंदर झोल है। जो करना है करना है, जो कहा गया करना है, बस ठीक है। तो इस काला लहू रब्बू असलम काला असलम तो रब्बिल आलमीन, क्या मुश्किल है। इसी का नाम इस्लाम है, इसी का नाम इताअत है, इसी को फर्माबरदारी कहते हैं। जब रब ने कह दिया रिश्तों से जोड़ना है, कोई पेचीदगी की जरूरत नहीं, कोई लंबे चौड़े फलसफे जानने की जरूरत नहीं। रब ने कहा जोड़ना है, जोड़ना है। नहीं वो तो नहीं जुड़ते हमसे, हम क्यों जुड़े? नहीं, रब ने कहा जोड़ना है, वो जोड़ना है। वो ऐसा और ऐसा करते करते रहे भले, हमें जोड़ना है। अल्लाह ने कहा जोड़ना है, जोड़ना है। जो करने का काम है करना है। क्या हमारी तावीलों से और बहसों से और झगड़ों से वो हुक्म खत्म हो जाएगा? नहीं, जो करना है वो करना है, चाहे हमें पसंद है या नहीं पसंद, चाहे आता है या नहीं आता तो सीख लो, लेकिन जो करना है वो तो करना है, उसके बगैर तो गुजारा नहीं। और ये जो बात है ना कि ऐसे लोग जन्नत में नहीं जाएंगे, तो एक और हदीस में आता है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हर जुमेरात को इब्ने आदम के आमाल अल्लाह ताला के हुजूर पेश होते हैं। हर जुमेरात को आमाल पेश होते हैं। एक और हदीस में जुमेरात के साथ सोमवार का भी जिक्र आता है। उस वक्त कतई रहमी करने वाले का अमल कबूल नहीं किया जाता। एक और हदीस में आता है बगावत और कतई रहमी से बढ़कर कोई गुनाह ऐसा नहीं जो इस लायक हो कि उसका इर्तकाब करने वाले को अल्लाह आखिरत की सजा के साथ साथ दुनिया में भी सजा दे। यानी रिबेलियस होना, बागी होना और रिश्तों को तोड़ना, इससे बढ़कर कोई गुनाह ऐसा नहीं। यानी ये सबसे बड़ा ऐसा गुनाह है कि जिसकी वजह से आखिरत में तो सजा मिलेगी, जन्नत में तो दाखला मना है,
दुनिया में भी इंसान भुगतता है, दुनिया में भी मुख्तलिफ तरीकों से इंसान पर वबाल आता है जब इंसान रिश्तों की परवाह नहीं करता। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस मामले में इतनी दूर तक तालीम देते थे कि आपने आइंदा आने वाले हालात के बारे में फरमाया, इन्नकुम सतफ्तहून मिस्र, अनकरीब तुम मिस्र फतह कर लोगे, वही अर्दुन युसम्मा फीहल कीरात, वो ऐसी जगह है जहां कीरात इस्तेमाल होते हैं, पैमाना है। फइजा फतहतुमूहा, जब तुम उसे फतह कर लो, फअहसिनू इला अहलिहा, तो उसके रहने वालों के साथ एहसान करना, फइन्न लहुम जिम्मतन व रहमन, क्योंकि वहां जिम्मा और रहम के रिश्ते हैं तुम्हारे। वो कैसे? हजरत हाजरा, ननियाली रिश्ता है तुम्हारा, आपने फरमाया उनसे तुम्हारा ननियाली रिश्ता है। कई हजार साल पहले एक खातून वहां से मक्का को आबाद करने के लिए आई थी और उनकी बहुत बड़ी कुर्बानी है मक्का की आबादी में, क्योंकि तन्हा इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ वो रही थी। उनकी वजह से आपने फरमाया कि उनसे तुम्हारी रिश्तेदारी है, और दूसरी फिर मारिया कुप्तिया कि जिनसे उनके बेटे इब्राहिम थे। अब आप देखिए कि आम सहाबा का जो अरब थे उनका बराह रास्त क्या रिश्ता होगा, डायरेक्ट कितना रिश्ता था, वो बहन भाई वहां नहीं थे, उनकी तो जबान भी बदल गई और उसके बाद मालूम नहीं क्या क्या खराबियां हुई, फिरौन का जमाना उसके बाद गुजरा और क्या से क्या हुआ वहां पर। लेकिन खास तौर पर हुक्म दे रहे हैं कि उनसे एहसान बरतना, क्योंकि वहां तुम्हारी रिश्तेदारी, यानी इतनी वसी दूर दूर तक रिश्तेदारियों का लिहाज रखने के लिए कहा गया। सुभानक اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك। السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي। कल जो कुछ पढ़ा था उसके बारे में क्या किया, अमल क्या किया, सोचा क्या? इन्होंने अपनी कजन्स को पाकिस्तान में फोन किया। आपको पता है इस पर एक हदीस भी है कि सिला रहमी करो खास सलाम के जरिए। बाज़ुकत हम कुछ भी नहीं किसी के लिए कर सकते, एक कॉल, और उसके पीछे कोई मफाद नहीं, कोई मकसद नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ सलाम दुआ, बस याद करना, दो लोगों के दरमियान सुलह कराने की कोशिश की, जो नमाज रोजे ज़कात खैरात से बढ़ करने की। इन्होंने अपने हस्बैंड से अहादीस शेयर की। गुड। इनकी दोस्त बहुत दिन से नाराज थी तो दोस्ती का लेटर लिखा। गुड। फ्रेंड्स में तो चॉइस हो सकती है, रिश्तेदारों में चॉइस की कोई बात नहीं, वो तो जिनको अल्लाह ने हमारा रिश्तेदार बना दिया बना दिया, अब वो अल्लाह के फैसले को कबूल करना है, वो जैसे भी हैं वैसे ही उनको कबूल करना है। इस वीकेंड पे बाकियों को भी फोन कर लीजिए जिनको रह गया। इनका सवाल यह है कि किसी रिश्तेदार से या बहन भाई से ज्यादा दोस्ती और ताल्लुक होता है, किसी से कम होता है, तो इससे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं, इससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बास के साथ मिजाज नहीं मिलते, बास से कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, कोई कॉमन ग्राउंड नहीं होती, बाज़ुकत कितनी कितनी देर बैठ रहे तो कोई बात ही नहीं होती, और बाज़ लोगों के साथ बहुत ज्यादा बातें होती हैं, तो वो एक रूहों का मिलाप भी होता है ना, कि कुछ लोगों के साथ आपका एक रूहानी ताल्लुक होता है, रूह का ताल्लुक होता है, और उस पर हदीस भी है ना, याद है क्या हदीस, जो लोग वहां मिले आने से पहले वो यहां भी एक दूसरे, खा उनके दरमियान वक्त का फासला हो या जमीन का फासला हो, उनके दिल एक दूसरे से मिले हुए होते हैं, और जो वहां एक दूसरे से अजनबी रहे वो यहां आकर भी अजनबी है, खा पास क्यों ना बैठे हो, ये कुदरती बात है। एक और चीज जो दीन पढ़ने के बाद फर्क डाल देती है वो दिलचस्पियां हैं। आपके इंटरेस्ट अब कुछ और है, दूसरों के कुछ और है, कॉमन ग्राउंड नहीं रही, अब उस पर इंसान बाज़ुकत गिल्टी फील करता है कि मिलते भी हैं, बैठते भी हैं, कॉल भी करते हैं, फिर कोई बात ही नहीं होती कोई करने की, क्या करें क्या कहें। इस पर भी हदीस है, इस माने या इस मुश्किल के हल के लिए भी रहनुमाई मौजूद है। हदीस याद है किसी को?
کوئی دلیل یاد ہے؟ کیونکہ یہ وہ مسائل ہیں جو روزمرہ زندگی کے ہیں، آپ کو خود بھی پیش آئیں گے اور دوسرے بھی آپ سے پوچھیں گے، آپ کو جواب آنے چاہیے اور دلیل کے ساتھ۔ کوئی چیز یاد کریں، ذہن پہ ڈالیں زور، کسی سے زیادہ تعلق، کسی سے کم تعلق، کوئی حدیث یاد کریں کہ جس کی بنا پر آپ یہ فیصلہ کر سکیں، اور بڑے شرح صدر کے ساتھ کہ کچھ لوگوں کے ساتھ زیادہ تعلق کا ہونا رشتہ داروں میں سے اور کچھ کا کم ہونا اور بہت کم ہونا، اس کو کیسے جسٹیفائی کریں گے تاکہ وہ گلٹ نہ ہو اندر۔ گلٹ میں تو نہیں جینا چاہیے نا، جو کریں شرع صدر سے کریں۔ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وهو یتولی الصالحین، بے شک میرا دوست اللہ ہے وہ جس نے کتاب نازل کی اور وہی دوست رکھتا ہے صالحین کو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حدیث میں آتا ہے کہ فلاں لوگ میرے رشتہ دار ہیں، بنی فلان، اپنے قبیلے کے لوگوں کی طرف اشارہ کیا کہ ان کے ساتھ میری رشتہ داری ہے لیکن دلی تعلق نہیں، کیونکہ میرا دوست تو اللہ اور نیک لوگ ہیں، ہاں میں رشتہ داری کو سرسبز و شاداب رکھوں گا، تر و تازہ رکھوں گا۔ کیا معنی اس کا؟ تعلق رکھیں گے، دل نہیں ملتے۔ اب جہاں دل نہیں ملتے تو اس پہ تو پکڑ نہیں ہے نا، اور کیوں نہیں ملتے؟ کامن انٹرسٹ کوئی نہیں ہے۔ دل وہاں ملا کرتے ہیں جہاں کوئی سانجھے مطلب ہو، ایک ہی جیسی سوچ ہو، ایک ہی جیسا انٹرسٹ ہو۔ جب وہ نہیں ہو تو پھر زیادہ سے زیادہ وہ کتنی دیر باتیں کریں گے اور کیا کریں گے؟ یا تو آپ ان کے رنگ میں رہیں گے یا وہ آپ کریں گے، ورنہ تو نہیں چل سکتے۔ حدیث کیا ہے؟ قبیلہ ہے بنی فلاں کے لوگ، بنی فلاں اس لیے کہا کہ آپ پرسنل نام کے ساتھ نہیں لوگوں کو منشن کرتے تھے، جب کسی کے بارے میں کوئی ایسی بات کرتے تو نام نہیں لیتے۔ قبیلہ ہے بنو فلاں کے ساتھ میری دوستی نہیں، یا وہ لوگ میرے دوست نہیں، بلکہ میرا دوست تو اللہ اور نیک لوگ ہیں، لیکن ان سے رشتہ داری ہے۔ دوستی نہیں، رشتہ داری ہے۔ بعض اوقات دوستی اور رشتہ داری ہوتی ہے، بعض اوقات صرف دوستی ہوتی ہے، بعض اوقات صرف رشتہ داری ہوتی ہے۔ تو یہاں اس تیسری قسم کا ذکر کیا جا رہا ہے، بلکہ رشتہ داری ہے جسے میں تر و تازہ رکھوں گا۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ کیا مطلب تر و تازہ رکھوں گا؟ حال چال پوچھتا رہوں گا، قطع تعلق ہی نہیں کروں گا، لیکن دوستی نہیں کر سکتا۔ میں دوستی کا کوئی سبب نہیں ہے۔ اصل میں یہ مسائل وہ ہیں جن کے ساتھ ہمارا دن رات کا واسطہ ہے نا، تو اس میں صحیح بات پتا ہونی چاہیے تاکہ انسان اطمینان کے ساتھ رہے کہ میں کسی پر زیادتی یا ظلم نہیں کر رہا۔ کسی بھی انسان کی محبت اللہ ہی دلوں میں ڈالتا ہے۔ محبت ایسی چیز ہے جو کوئی خرید نہیں سکتا، جو مال سے نہیں حاصل کی جا سکتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبہم، جو زمین میں ہے سارے کا سارا بھی آپ خرچ کر دیں، آپ ان کے دلوں میں محبت نہیں ڈال سکتے۔ کسی کی محبت خریدی نہیں جا سکتی، یہ اللہ ہے جو دلوں میں محبت ڈالتا ہے۔ اور ہمارے دل میں کس کی محبت ہے؟ اگر نیک لوگوں کی محبت ہے تو یہ خوش قسمتی کی علامت ہے، اور اگر ادروائز ہے تو مشکل ہے۔ قیامت کے دن انسان کس کے ساتھ اٹھایا جائے گا؟ جس سے وہ محبت کرتا ہے، تو سوچ سمجھ کے محبت کریں۔ چلیے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ انہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من سره ان یبسط له فی رزقه وان یمسأ له فی اثره فلیصل رحمه، رواہ البخاری کتاب الادب۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسے پسند ہے کہ اس کی روزی میں فراخی ہو اور اس کی عمر دراز کی جائے تو چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کیا کرے۔ لفظی وضاحت، ان ابی ہریرہ تھا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہو بے شک انہوں نے، قالا کہا، سمعتو میں نے سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقولو، آپ فرماتے تھے، من جس کو، سر رہو خوش کرے اس کو، سر رہ یسر سرور اسی سے،
और सीन रे रे इसका मादा है और सिर भी इसी से। सिर किसको कहते हैं? छुपी चीज को, असरार इसी से है। तो खुशी भी कहां होती? दिल में छुपी हुई होती। मन सर रहो, जिसको ये बात अच्छी लगे, पसंद आए, अयुब सफा कि फराह किया जाए, फैला दिया जाए, लहू उसके लिए, फी रिस्क ही उसके रिस्क में, यानी उसके रिस्क में इजाफा कर दिया जाए, उसका रिस्क बढ़ा दिया जाए, फैला दिया जाए, उसका कारोबार फैल जाए और हर तरफ आम हो जाए। व अन और ये के युनसा मोहलत दी जाए या दराज किया जाए, लहू उसके लिए, फी असर ही उसकी मुद्दत में या उसके निशान में, उसके निशान या मुद्दत को लंबा कर दिया जाए। फल यसल पस चाहिए कि वो मिलाए, रहमहु अपनी रिश्तेदारी को, यानी रिश्तों को जोड़ कर रखे। कौन ये नहीं चाहता कि उसकी उम्र लंबी हो और उसका रिस्क ज्यादा हो, लंबी उम्र जिए और खूब फलें फूलें, हर शख्स की ख्वाहिश। तो उसका नुस्खा या राज बता दिया गया कि उसके लिए करना क्या होगा, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक। गोया रिश्तों को जोड़ना पलट कर इंसान के अपने ही फायदे के लिए है, उसका इंस्टेंट रिवॉर्ड दुनिया में मिलता है। तो इसी तरह वो नेकी जिसका अजर आखिरत के अलावा इंसान को दुनिया में भी मिलता है, दुनियावी नेमतों की शक्ल में, वो नेकी सिला रहमी की नेकी है। अब ये जो अल्फाज हैं ये बड़े खूबसूरत हैं, इनमें युनसा का लफ्ज आता है। नसी का लफ्ज आपने कुरान मजीद में पढ़ा था, इन्नमन नसीउ, तो नसी कहते हैं मौखर कर देने को, पोस्टपोन कर देने को, कि जो शख्स ये चाहता है कि पोस्टपोन कर दिया जाए, यानी टाल दी जाए, जरा और कर दी जाए। और असर कहते हैं मुद्दत को, उसकी मुद्दत में ढील दे दी जाए, उसकी मोहलत ज्यादा कर दी जाए। किसकी मोहलत? दुनिया में रहने की, यानी दुनिया में काम करने की, नेकी करने की, जीने की मोहलत ज्यादा हो जाए। क्योंकि बाज़ू का ऐसा होता है ना कि इंसान ने बहुत कुछ सोच रखा होता है, बहुत से मंसूबे, बहुत सी प्लानिंग, बहुत सी चीजें होती हैं, लेकिन उसको मोहलत नहीं मिलती। अब में से हर वक्त, हर शख्स वक्त की कमी का शिकार है। करना तो मैं बहुत कुछ चाहता हूं, लेकिन क्या करूं, वक्त नहीं। और फिर ये भी फिक्र रहती है, बुढ़ापा भी आ रहा है और हर तरफ कमजोरी छा रही है और बात भूल भी जाती है और पता नहीं कब दुनिया से रुखसती का वक्त आ जाए, तो ये सब कुछ कब होगा, कैसे होगा, एक फिक्र रहती है ना इंसान को, हर एक को रहती है, चाहे कोई जवान हो चाहे कोई बूढ़ा हो, ये सबके साथ फिक्र और गम है। क्योंकि मौत तो सर पे मंडला रही है ना हर एक के। अभी हाल ही में हमारी एक स्टूडेंट की डेथ हुई है, अजीब सी मेरे दिल में तकलीफ है। एक तो ये कि हमारे साथ इस सफर में शामिल रही तालीमुल कुरान कोर्स के, फिर ये कि फौरन जाके वहां पर जहां सऊदी अरब में गई वहां अपनी क्लासेस शुरू की, लोगों को इकट्ठा करना, बताना, कितने सारे लोगों को फैज पहुंचा रही थी। खुद अपनी जिंदगी में पूरा खानदान गवाह कि उसकी अपनी जिंदगी में इतनी तब्दीली आई और बहुत से और लोगों की जिंदगी में तब्दीली लाने का बात है। ऐसा शख्स कितना कीमती होता है ना, जो लोगों के नफे का होता है। लेकिन अजल लिखी हुई है ना। अब क्या हुआ, एक्सीडेंट हुआ, ऑन द स्पॉट फौत हो गई, वहीं दफन कर दी गई और बच्चे और शौहर यहां लाए गए। क्या दुनिया में हमें अपने बच्चों और शौहर से जुदाई गवारा है, बर्दाश्त होती है? और वो भी सऊदी अरब से सीरिया जा रही, तो सीरिया की किसी सिटी में रास्ते में एक्सीडेंट हुआ। ला तदरी नफ्सुन बेही अर्दिन तमूत, कोई नहीं जानता कौन किस जमीन पे जाके मरेगा, कहां दफन कर दिया जाएगा, तन्हा छोड़ दिया जाएगा। क्योंकि वो सारा रास्ता मैंने देखा, मैंने उस रास्ते पर ट्रेवल किया हुआ है, यानी वो इमेजिनेशन में मुझे वो जमीनें और वो सड़कें और वो सारा वो रोड आता है। तो मैं सोचती हूँ कि वहीं कहीं दफन कर दी गई और हजारों मील दूर बच्चे और शौहर। अल्लाह की शान बेनियाज है ना। और इतना जज्बा और इतना शौक मैंने बहुत कम लोगों में देखा कुछ करने का। तो मैं उसकी जगह अपने आप को रख कर देखती हूँ कि अगर वहां मैं होती तो क्या क्या मेरी सोचें और क्या क्या ख्यालात। क्योंकि अमूमन ये होता ना,
कुरान पढ़ के जो हमारे सबके दिलों में एक जज्बे अल्लाह के फजल से हैं, तो हम सफर भी कर रहे हो, ट्रैवल कर रहे हो, घर में हो, फैमिली में हो, बच्चों में हो, हमारा दिल दिमाग कहाँ चलता रहता है, कहीं और ही चल रहा होता है, ये करना ये करना ये करना, लेकिन कहाँ स्टॉप लग जाए, यू नेवर नो, कैसी जुदाइयां पड़ जाए, यू डोंट नो। तो ये जिंदगी और मौत की हकीकत जो बहुत तल्ख हकीकत है, और हम में से किसी को किसी वक्त भी नहीं भूलनी चाहिए, और हम में से कोई भी इंडिस्पेंसिबल नहीं है, ना अल्लाह हम में से किसी का मोहताज है कि उसके बगैर ये काम नहीं चलना, और पता नहीं कितने लोग उसके लिए रोएंगे, तो लिहाजा इसको यहीं छोड़ दिया जाए दुनिया में, किसी को भी नहीं। तो बात यह है कि जीने की तमन्ना हर एक के अंदर है, और उसके साथ साथ अच्छी तरह जीने की, माल की हिर्स भी ऐसी है, रिज्क की वसत भी ऐसी ख्वाहिश है जो हर एक के दिल में होती है। कोई भी ये कहता हुआ नहीं सुना गया कि नहीं बस ठीक है जो है काफी है और नहीं चाहिए, किसी को भी और मिले तो खुशी से लेता है। तो अल्लाह सुभान व तआला ने सिला रहमी के जज्बे को दिलों में रासिख करने के लिए ऐसी जबरदस्त मोटिवेशन दी है कि जिसकी ये ख्वाहिश है कि उम्र लंबी हो और रिस्क ज्यादा हो, उसे चाहिए कि वो रिश्तों को जोड़ के रखे, रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करे। फिर आप देखिए कि युनसा का लफ्ज जो है, इसमें तूल का लफ्ज भी आ सकता था, मगर युनसा जिसमें लंबा होने के साथ साथ मुअख्खर करना यानी पोस्टपोन करना, यानी ये होने लगा था लेकिन अल्लाह ने उसको थोड़ा और ढील दे दी। चांस मिल जाना, किसी काम के करने का मौका मिल जाना, चांस मिल जाना, और फिर मोहलत मिल जाना। अब देखिए कि वैसे किसी चीज का लंबा हो जाना एक और माने रखता है, लेकिन मोहलत मिलना, चांस मिलना, मौका मिलना एक और ही, क्योंकि हम वैसे हम जी रहे होते हैं ना, हमें अपनी जिंदगी की बाज़ुकत कोई कदर नहीं होती, बस रूटीन में हर रोज एक नया दिन लेके इस खजाने को लूटते चले जा रहे हैं ना। मुझे बाज़ुकत बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे लूट रहे हैं ना, हम हर रोज मुफ्त का माल लूट रहे हैं वक्त की शक्ल में, तो कोई कदर नहीं उसकी, कहाँ लगा रहे हैं, इधर फेंक रहे हैं, उधर जाया कर रहे हैं, को बेकार कामों में लगा रहे हैं, जैसे ये दौलत हर वक्त ही हमारे हाथों में रहेगी। तो आप देखिए कि ये जो युनसा है ना, इसमें जो माना है ना, वो सिर्फ ज्यादा होने का नहीं है, इसमें वो डेड एंड पे पहुंच रहे थे तो वहां से एक्सटेंशन मिलने का, किसी को नौकरी में एक्सटेंशन मिल जाए, यानी वैसे जितनी भी जॉब करे तो वो इतनी नहीं होती, लेकिन उस जॉब की ज्यादा कदर होती है जो एक्सटेंशन की सूरत में मिलती है, जो पेंशन के बाद मिलती है। तो ये यूं ही है कि किसी शख्स को मौके का ज्यादा मिल जाना, चांसेस का ज्यादा मिल जाना, और फिर असर का लफ्ज जो है ये मुद्दत के अलावा निशान के लिए भी इस्तेमाल होता है। वह नक्तबु मा कद्दमु व आसारहुम, आसार किसको कहते हैं, आसार कदीमा, निशानात, हदीस के मानों में भी आता ना, तो असर निशान को भी कहते हैं, इम्प्रेशन को भी कहते हैं, और इल्म उल आसार कहते हैं पुरानी यादगार चीजों का इल्म। तो जो शख्स ये चाहता है कि उसका रिस्क ज्यादा हो और उसके निशानात तवील हो, देर तक उसके कामों का सदका जारिया हो, उसके मरने के बाद भी उसकी यादें लंबी हों, यानी एक माना तो ये कि लिटरली जिंदगी की मोहलत ज्यादा हो जाए, और दूसरा ये कि खुद थोड़ा सा भी करके मर गया है, चला गया है, लेकिन अपने पीछे ऐसे काम करके छोड़ गया है कि उम्र के कलील होने से भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि काम उसने इतने अच्छे किए कि उसके बाद नस्लों ने उसको याद रखा कि फलां हमें ये दे गया था, या हमारा ये भला कर गया, या हमें ये सिखा गया, या हमारे लिए आसानी पैदा कर गया, ये काम करा गया हमारे लिए, तो लोग उसको भूलते नहीं, उसको राह गुजरते दुआएं देते हैं। ऐसे कामों की मोहलत मिलना ये भी इंसान के लिए अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है और अल्लाह की रहमत है। और रहमान और रहम में जो हर्फों का इश्तराक है, एक रूट से है जो दोनों, जो हर्फी इश्तराक होता है ना, इसमें भी एक खास मोहब्बत छुपी हुई होती है, ये नहीं, आपने मेरी बात समझी, हर्फी इश्तराक क्या माना होता, हर्फी इश्तराक मसलन आपका नाम किसी के नाम से मिलता जुलता हो, मसलन बच्चों को जब सहाबा की स्टोरीज वो पढ़ते हैं ना, तो उनको एक खास खुशी होती है, अच्छा मेरा नाम उसके नाम से मिलता है, आपका नाम किसी के नाम से मिलता हो, आपके मसलन तारीख पैदाइश
किसी की तारीफ पैदाइश से मिलती हो तो वो इश्तराक क्या कैफियत लाता है, एकदम कनेक्शन हो जाता है। एक दिन बैठी मैं ना अपने कैलेंडर से देख रही थी, अच्छा जो मेरी डेट ऑफ बर्थ है उसमें इस्लामी महीना क्या था और दिन क्या था और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन क्या था और उनका महीना क्या था। तो मैं सोच रही कि मैं इतनी क्यों इसमें मेहनत करी हूँ, ढूंढ रही। लेकिन वो एक दिल चाहता ना कि किसी भी तरह कहीं से कोई एसोसिएशन हो जाए, कोई ताल्लुक जुड़ जाए कहीं भी। तो ये जो ताल्लुक का जुड़ना है ना, रहम का रहमान से इश्तिकाक जो है, हर्फी इश्तराक जो है, ये खास तवज्जो या अहमियत का हामिल है, ये कोई मामूली चीज नहीं है। इसलिए इसको रिगार्ड देना, इसको इम्पोर्टेंट समझना, इसकी कदरदानी करना, इसको निभाना, ये बहुत बड़े बड़े नेकी के कामों में से आला दर्जे का कमाल है, ये कोई मामूली नेकी नहीं है। और ये शायद इसलिए भी बहुत बड़ी नेकी है क्योंकि है बड़ी ही मुश्किल, जो आपको एक तरफा तौर पर करनी होगी, अमूमन ये दो तरफा नहीं होती। जब आप कोई काम एक तरफा तौर पर करते हैं ना, वो सिर्फ उस वक्त होता है जब अल्लाह के लिए करें, वरना तो आप फौरन फेड अप हो जाते हैं, अच्छा मैंने ये किया, फलाह ने मेरी कदर नहीं की, मैं जा रहा हूं, मैं छोड़ रहा हूं। लेकिन यहां छोड़ना तो है ही नहीं, कोई आपको जवाब दे या ना दे, आपको करते ही चले जाना, तभी सिला रहमी है, वरना सिला रहमी नहीं है। क्योंकि अगली हदीस इसकी वजाहत करती है, अन अबी हुरैरा ان رجلا قال يا رسول الله ان لي قرابه اسلهم ويقطعوني واحسن اليهم ويسيئون الي واحلم عنهم ويجهلون علي، فقال لئن كنت كما قلت فكانما تسفهم المل ولا يزال معك من الله زهير عليهم ما دمت على ذلك، رواه مسلم، كتاب التحفه، صحيح। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, एक आदमी ने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे कुछ रिश्तेदार हैं, मैं उनसे सिला रहमी करता हूँ और वो मुझसे कता ताल्लुक करते हैं, मैं उनसे अच्छा सलूक करता हूँ वो मुझसे बुरा सलूक करते हैं, मैं उनसे तहम्मुल और बुर्दबारी से पेश आता हूँ वो मेरे साथ जहालत से पेश आते हैं, नादानी से पेश आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तू ऐसा ही है जैसा कि तूने कहा, यानी तू सच बोल रहा है, तो गोया तू उनके मुंह में गरम राख डाल रहा है और उनके मुकाबले में तेरे साथ हमेशा अल्लाह की तरफ से एक मददगार रहेगा जब तक तेरा यही रवैया रहेगा। इतना बड़ा रिवार्ड। लफ्जी वजाहत, अनबी हुरैरा था, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, अन्न रजुलन, बेशक एक शख्स, काला उसने कहा, अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना बेशकली मेरे लिए कराबतन रिश्तेदार हैं, मेरे कुछ कराबतदार हैं, रिश्तेदार हैं, करीबी लोग हैं, असलुहुम मैं उनसे जोड़ता हूँ, वयक्तऊनी और वो मुझसे काटते हैं, मैं जोड़ता हूँ, मैं उन्हें कॉल करता हूँ, मैं उनका हाल पूछता हूँ, मैं उनसे सुलह करता हूँ और वो मुझे जवाब ही नहीं देते, वो अहसनु इलैहिम मैं उनके साथ एहसान करता हूँ। एहसान क्या होता है? खूबसूरती से मामला करना। वह यूसीऊना इलैया और जवाब में वो मेरे साथ बुरा करते हैं, मैं जोड़ने की कोशिश करता हूँ, मैं उन्हें देने की कोशिश करता हूँ, मैं उनका ख्याल रखता हूँ, मैं उनके साथ भला सलूक करता हूँ और वो जवाब में मेरे साथ बुराई करते हैं। वह अहलुम अनहुम और मैं उनसे हिल्म बरतता हूँ। हिल्म किसको कहते हैं? बुर्दबारी को, तहम्मुल को, किसी की बात सुन के गुस्से में ना आना, पी जाना, खामोश हो जाना, कोई गाली भी दे, बुरा भी कहे तो चेहरे पर नजर ना आने देना। अहलुम अनहुम वयजहलूना अलैया, यानी मैं उनके बुरे रवैये को पी जाता हूँ, जाहिर ही नहीं होने देता और वो और सर चढ़ते हैं, जहालत बरतते हैं और हमाकते करते हैं और तंग करते हैं। अब होना तो ये चाहिए था कि आप फरमाते कि अच्छा तुम भी फिर यही शुरू कर दो। फकाला तो आपने फरमाया, लइन कुंत कमा कुलता, लइन अलबत्ता अगर, कुंता है तू, कमा कुलता जैसा तू कह रहा है, अगर तेरी बात सच्ची है, फकअन्नमा तो गोया के तुसिफहुम तुम डाल रहे हो उनको। ये जो तुसिफो का लफ्ज है ना, सीन फे फे से है, सफ़ा या सिफ़ो का माना होता है
सत्तू या दवाई फांकना। फांकते क्या है? फांकने का पता? यानी चम्मच से नहीं खाते बल्कि फांकते हैं उसको। सफूफ का लफ्ज पढ़ा है कभी? क्या होता है सफूफ? पाउडर, पिसी हुई चीज। तो वो इसी मादे से, ये उर्दू में सफूफ का लफ्ज है। अमूमन हिकमत की, तबीब की जो दवाइयां होती है ना, उनमें होता है सफूफ, फलां सफूफ, तो पिसी हुई चीज को। तो राख जो है, भोबल का पता है? भोबल, भोबल है इसका माना। राख भी नहीं है, भोबल। अब भोबल बोले तो समझे कौन? तो वो भोबल जो है, जिसमें आमतौर पे आप पहले जमाने में ओवन नहीं होते तो मुझे याद है बचपन में उसके अंदर आलू वगैरह बेक करते थे, कोई भी सब्जी उसके अंदर ढक के डाल देते थे और वो बहुत अच्छी बेकिंग हो जाती। तो वो जो गर्म राख है वो कैसी होती है? भून के रख देती चीजों को अंदर से, इतना अंदर तक गला देती है, बहुत ठीक ठाक उसके अंदर वो सेंक होता है। तो उस भोबल के लिए लफ्ज आता है मल, यानी सूखी राख नहीं, वो मल या भोबल जो है उसको तुम दरअसल वो अपने मुंह में वो फांक रहे हैं। पर सोचे, तसव्वुर में लाए, भोबल कोई भी नहीं खाता, लेकिन अगर कभी कोई ऐसी गर्म चीज मुंह में डाल बैठे क्या होगा? मुंह जल जाएगा, तकलीफ होगी ना। फिर क्या होगा? मुंह जलेगा तो तकलीफ होगी ना। कैसी? बस एक दिन, कई दिन। आपने फरमाया कि गोया तुम उनके मुंह में गर्म राख डाल रहे हो, यानी जिस तरह गर्म राख खाने वाले को, गर्म राख फांकने वाले को अजियत होती है और तकलीफ होती है, इसी तरह उनकी इस बुराई की उनको ये सजा मिलेगी क्यामत के दिन या दुनिया में। अगर रूहानी तकलीफ या अंदर की तकलीफ को कहा जाए तो वो ये तक अंदर से ऐसा शख्स खोलता रहता है जो किसी से बना के नहीं रखता, उसके अपने अंदर कहां से खुशी आ सकती? हकीकी खुशी कब नसीब होती? जब आप अपनी जात से किसी को तकलीफ न दें। जब किसी को तकलीफ दे चुकते हैं और खासतौर पर ऐसे शख्स को कि वो आपके साथ अच्छा सलूक कर रहा है और दूसरा उसको सही जवाब नहीं दे रहा, तो वो जो अंदर की जलन है वो मुंह पर भी आती है और फिर अंदर भी पलट के जाती है। तो वो जो कर्ब की कैफियत है, ये डिप्रेशन की या गम की या गुस्से की या अंदर की कुड़न और जलन, ये उसके तरफ इशारा है कि ऐसा शख्स फिर खुद कुड़ता रहता है, वो खुश हो ही नहीं सकता दुनिया में, और आखिरत में उसकी जजा गर्म राख खाना होगी। जैसे मुख्तलिफ गलत कामों की जो जजा है वो बताई गई है ना, क़यामत के दिन क्या होगी। और कुरान मजीद पढ़ के आप सबको मालूम है कि बहुत जगह जजा और अमल में मुमासलत है। क्या माना है इसका? जैसा अमल होता है ना उसके मुताबिक ही जजा बताई गई होती है, जो ये करेगा उसको क़यामत के दिन ये मिलेगा, नहीं इक्वल किस्म का रिवॉर्ड उसी काइंड में मिलता है। अमल और जजा की काइंड में इश्तराक होता है, किस्म में, ठीक है। यानी उनका हाल तो ये होगा, और तुम्हारा हाल जो ये एहसान करे, वला यजालु माका, और हमेशा रहेगा तेरे साथ, मिनल्लाह अल्लाह की तरफ से, जहीरुन एक मददगार, हर मुश्किल वक्त में अल्लाह तुझे मददगार दे देगा, यानी जिंदगी के काम आसान हो जाएंगे। और ये मददगार हमें दुनिया में भी चाहिए और आखिरत में भी चाहिए ना, यानी अल्लाह ताला तुम्हारी मदद का कोई ना कोई जरिया बना देगा। वला यजालु माअका मिनल्लाहि ज़हीरुन अलैहिम, और खुसूसन उनके खिलाफ, यानी वो तेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। मा दुमता अला ज़ालिक, जब तक कि तुम इस हाल पर रहो, मा जब तक, दुमता तुम रहोगे, अला ज़ालिका इस हाल पर। अगर देखा जाए तो हकीकत में भी यही होता है। मसलन दो लोग हैं खानदान के अंदर, दो लोग हैं, एक अच्छा करता है दूसरा जवाब ठीक नहीं देता। ये जो आसपास लोग हैं ना, मतलब एक सर्कल है, ये सारी बरादरी है सर्कल, उसके अंदर दो लोग हैं जिनका झगड़ा चल रहा है, ये सारे तमाशाई हैं, ठीक है। एक दूसरे पर ज्यादती कर रहा है, दूसरा खामोश है, वो जवाब में बुरा नहीं करता, जब मौका मिले अच्छा ही कर देता। अब ये जो सारे आसपास के तमाशाई है ना, ये देख रहे हैं कौन ज्यादती करता है, इनकी खामोश हमदर्दियां किसके साथ होंगी जिस पे ज्यादती हो रही। अब क्या होगा? जब कभी उसको कोई नुकसान होने लगेगा तो बाकी लोग बीच में आ जाएंगे, हमें पता ये क्या और तुम क्या हो, खबरदार जिसको ये कहा, मददगार पहुंच जाएंगे। कि
کیونکہ اچھا اخلاق اور حسن سلوک اور صلہ رحمی اور احسان اور تحمل اور جہالت سے پرہیز ایسی خوبیاں ہیں جو لوگوں کے دل اندر سے موہ لیتی ہیں. آپ خاموش حمایتی بنا لیتے ہیں اپنے, اور اس کے خلاف قطع تعلقی, بد اخلاقی, بد زبانی اور بدتمیزی اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایسی خرابیاں ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ اپنے دوستوں کو بھی دشمن بنا لیتے ہیں, اپنے بھی پرائے ہو جاتے ہیں, حتیٰ کہ اولاد بھی خلاف ہو جاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض وقت یعنی کہ ہم ماں باپ ہوتے ہوئے سمجھتے ہیں ہمارا بچوں پہ آ کے لہٰذا جس زبان میں مرضی بات کریں, لیکن اگر آپ دن رات بد اخلاقی کرتے رہے تو بچوں کے دل میں کیا عزت رہ جاتی ہے ماں باپ کی, نہیں ہوتی نا. وہ بعض وقت چپ کر کے کچھ کہتے کچھ نہیں ہے لیکن دل میں عزت نہیں رکھتے, اور بعض اوقات انہیں کے خلاف کسی اور سے جا کے شکایتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو ظہیر کس کو ملا؟ جس کے اندر یہ خوبیاں ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں اللہ کے یہ وعدے بھول جاتے ہیں, لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ اسی وقت فیصلہ ہو جائے اچھے برے کا, اور اسی وقت ہر چیز کا فیصلہ نہیں ہوا کرتا. صبر کے ساتھ ہی تمام چیزیں اپنے مقام پہ آتی ہیں. اگلی حدیث ہے, عن عبداللہ ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس الواصل بالمکافئ ولكن الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها, رواه البخاری کتاب الادب. سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کام کا بدلہ دینا صلہ رحمی نہیں ہے, بلکہ صلہ رحمی کرنے والا وہ ہے کہ جب اس کے ساتھ قطع رحمی کی جا رہی ہو تب بھی وہ صلہ رحمی کرے. لفظی وضاحت, عن عبداللہ ابن عمر, عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے, عن النبی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے, قالا آپ نے فرمایا لیسا نہیں ہے, الواصل صلہ رحمی کرنے والا, جوڑنے والا, صلہ رحمی کرنے والا وہ نہیں ہے, بالمکافئ جو بدلے کے طور پہ کرے. یہ واصل کی طرح فائل ہے, مکافئ. مکافئ کا مطلب ہوتا ہے کافی ہونے والا, یعنی جواباً کوئی کام کرنے والا. مکافات ہوتا ہے عدلے کا بدلہ, عمل مکافات سنا کبھی اردو میں لفظ؟ ولیکن الواصل, لیکن واصل وہ ہوتا ہے, الذی, وہ جو, اذا قطعت, جب کاٹ دیا جائے, رحمہ, اس کے رحم کو یعنی اس کی رشتہ داری کو, اس سے تعلق توڑ لیا جائے, وصلہ, وہ جوڑے اس کو, وہ آگے بڑھ کے خود جوڑے, یعنی جب اس سے کوئی اچھا سلوک نہ کرے تو وہ دوسرے سے اچھا سلوک کرے اور کرنے میں پہل کرے. اور یہ حقیقت میں بڑے دل والے, بڑے جذبے اور بڑی نیت والوں کا ہی کام ہو سکتا ہے. تو گویا خلاصہ کیا ہے کہ بد اخلاقی کے جواب میں حسن اخلاق, قطع رحمی کے جواب میں صلہ رحمی دنیا کا سب سے بڑا اخلاق ہے. یعنی با اخلاق ہونا اعلی کرداری کا نام, اعلی کردار ہونا ہے, اور بد اخلاق ہونا پست کردار ہونا ہے. دیکھیں جو لوگ پرابلم کرتے ہیں نا, اگر ان کو آپ ڈائریکٹلی حدیثیں پڑھائیں گے نا, وہ اور ریبیلیس ہوں گے. وہ کہیں گے اچھا, کیونکہ وہ ماننے کو ہی نہیں تیار کہ وہ یہ غلطی کر بھی رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ایسا ماحول اور ایسی سوچ بنائیں کہ لوگ یہ سوچے وہ مجبور ہو جائیں کہ یہ پرسنلی ان کے خلاف کوئی چیز نہیں ہے, یہ انہی کے فائدے کی. تو اس کے لیے ٹرسٹ بلڈ کرنا ضروری ہوتا ہے. جیسے بچے کو اگر آپ پر اعتماد ہے تو آپ اس کو ڈانٹیں بھی ڈپٹیں جو مرضی کریں, وہ کیا کرے گا, ہر چیز کو پازیٹیولی لے گا. جب کسی کا آپ پر اعتماد نہیں نا, تو آپ کی اچھی بات کو بھی وہ شک کی نظر سے دیکھے گا, الٹا دیکھے گا. تو ٹرسٹ بلڈ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے اصلاح کے لیے. محض حدیث لکھ کے کسی کو دے دینے سے اصلاح نہیں ہوتی. عموماً ہم یہ غلطی کرتے ہیں تبلیغ میں, جس میں جو غلطی دیکھی, مثلا اگر کسی میں غصہ ہے تو اسے غصہ جانے دو, کیسے تحفے میں دی, یہ اس کا غصہ بڑھائے گا یا گھٹائے گا, بتائیے؟ بڑھائے گا. کیوں؟ یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی بول رہا تو اسے کہا چپ کرو, کوئی کھا رہا ہو تو اسے کہو مت کھاؤ. انہوں نے کہا کہ حدیث سنانے کی بجائے ہمیں ایسا کردار اور ایسا اخلاق نہیں, ان احادیث پر عمل کر کے دکھا دینا چاہیے, کیونکہ عمل کی زبان بہت بھاری ہوتی ہے بنسبت زبان کے کچھ سنانے اور کرنے کے. جو حدیث نمبر 187 ہے, اس میں اگر آپ دیکھیے کہ جو شخص آپ کے پاس اپنا مسئلہ لایا تو اس نے نام نہیں بتائے, اس نے کہا ان لی قرابتن, میرے کچھ رشتے دار ہیں, جنرل ٹرمز میں بات کی, اور مسئلہ اسی طرح بتانا چاہیے.
अगर किसी से आपने कोई मशवरा लेना। और दूसरी बात यह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तरफ से बात सुन के हतमी फैसला नहीं किया, आपने क्या फरमाया, अगर तू जो कह रहा है वो वैसा ही है, क्योंकि बाज़ुकत आपने दूसरी तरफ की बात नहीं सुनी थी, आपको नहीं पता होता हकीकत क्या है। यहां पर जो इस चैप्टर में एक और चीज है वो है गैर मुस्लिम या ऐसे लोगों से सिला रहमी करना जो दीन पर ना हो, उनके साथ क्या किया जाए, क्योंकि बाज़ुकत हम बहुत एडवांटेज ले जाते हैं ना, उनको कुछ देना उनको तो ना मुसलमान ही नहीं है, या ये कि वो तो दीन पर ही नहीं है तो उनको तो बस एक तरफ ही कर दो, नो, उनके साथ भी सिला रहमी का हुक्म दिया गया है। कुरान पाक में बहुत सी आयात ऐसी हैं कि जिसमें रिश्तेदारों को आतिज़ल क़ुर्बा हक़हु और कराबतदार के हक पर बार बार ताकीद की गई है, और उसमें ये नहीं कहा गया कि कराबतदार मुसलमान है या नॉन मुस्लिम है, या ये कि वो दीन पर है या बेदीन है, इसकी कोई तख़सीस नहीं है। दिल के ताल्लुक का फर्क तो है, लेकिन रिश्तेदार होने के नाते सब रिश्तेदार हुस्ने सलूक के मुस्तहिक हैं, और इसमें कई एक दलाइल अहादीस में मौजूद है। मसलन हजरत अस्मा की जो वालदा थी जो शिर्क की हालत में थी और मदीना आई थी, तो उन्होंने कुछ मदद मांगी थी, वो जरा मखमसे में पड़ गई कि पता नहीं अब ये मुसलमान नहीं है तो मैंने कुछ दूं या ना दूं, तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछवा भेजा कि मैं क्या करूं, तो आपने फरमाया था सिली उम्मा की, अपनी अम्मा के साथ सिला रहमी करो। इसी तरह हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोहफे में एक जोड़ा दिया, कपड़े दिए, तो उन्होंने अपने एक भाई को जो कि शिर्क की हालत पर थे उनको तोहफा भिजवा दिया। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि मेरे कुछ रिश्तेदार हैं जिनसे मेरी दोस्ती नहीं, मेरा दोस्त अल्लाह और नेक लोग हैं, लेकिन मैं उस रिश्ते को तरोताजा रखूंगा, रिश्तेदारी को मैं शादाब रखूंगा, अबुल्लुहा विबलालिहा, उस पर छिड़काव करता रहूंगा। इसमें आप देखिए कि रिश्तेदारी को जमीन से तशबीह दी गई है, यानी इस जमीन को मैं पानी देता रहूंगा। अगर जमीन को पानी देते रहें आप, बाग को पानी देते रहें आप, तो कैसा होता है, सरसब्ज होता है, फल फूल उगते हैं, और अगर आप पानी ना दें तो क्या होता है, सूख जाता है। फिर क्या हो जाता है, क्या नजर आता है जब बाग सूख जाए, वीराना, कांटे, ऐसी बदमजगी, ऐसी बेरौनकी, ऐसी खराबी कि जिससे इंसान खुद ही मुतासर होता है। इतनी खूबसूरत बात है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि मैं रिश्तेदारी को तरोताजा रखूंगा, जैसे जमीन को पानी लगाता हूं ऐसे ही रिश्तों को पानी लगाता रहूंगा। तो बात यह है कि रिश्तेदारी को कायम रखना ख्वाह वो मुसलमान हो या ना हो, दोनों तरह जरूरी है। और इसमें जो मिस्र की मिसाल कर दी गई थी, यान करीब तुम मिस्र फतह करोगे, और जब फतह किया गया तो मिस्र को तो क्या अहले मिस्र मुसलमान थे, नहीं, कहा तुम उनके साथ एहसान करना क्योंकि उनसे तुम्हारी ननिहाली रिश्तेदारी भी है और ससुराली भी है। पानी देने की मिसाल जो है ना यहाँ पर ही बहुत गहरी मिसाल है, क्योंकि पानी ला महाला जमीन को फायदा ही पहुंचाता है, तो इनडायरेक्टली माना क्या है यहाँ कि उनको फायदा पहुंचाया जाए जिसकी वजह से वो शादाब हो, सरसब्ज हो, फले फूले। और वैसे भी इन जनरल सिला रहमी का मतलब उसका मिनिमम दर्जा सलाम जरूर है, जैसे वो हदीस में आता है ना कि बुल्लू और हामकुम वलो बिस सलामी, मुस्नद बज़ार की हदीस है कि रिश्तेदारियों को जोड़ के रखो खास सिर्फ सलामी क्यों ना। लेकिन पानी देना जो है ये उससे आगे की बात है, पानी दरअसल नफामंद चीज है, बाबरकत चीज है, यानी फायदा पहुंचाओ। और फायदा पहुंचाने में जैसे पहले भी बात हुई थी कि मुख्तलिफ तरीकों से मोहब्बत खैरखाही के अलावा माल खर्च करना, माल खर्च करना जो है ये रिश्तेदारी को कायम करने के लिए बेहद जरूरी है। और इसमें भी कुरान पाक की बहुत सी आयात मौजूद हैं। मसलन एक जगह पर आता है यसअलूनक माज़ा युनफिकून कुल मा अनफक्तुम मिन खैरिन फलिल वालिदैन वल अक्रबीन, जो भी तुम खर्च करो तो वालिदैन और अक्रबीन पर, वल यतामा वल मसाकीन वबन सबील वमा तफअलू मिन खैरिन फइन्नल्लाह बिही अलीम। एक और जगह पर आता है आतल माल अला हुब्बिही ज़विल क़ुर्बा, डायरेक्ट शुरू ही किससे हो रहा है, और यहाँ भी आप देखिए खामोश, इसमें मतलब है अला हुब्बिही ज़विल क़ुर्बा, क्योंकि जब तक अला हुब्बिही नहीं होगा तो ज़विल क़ुर्बा को आप नहीं दे सकते,
अल्लाह ही की खातिर दिया जा सकता है और ऐसों को जो जवाब न देने वाले हों। वल यतामा वल मसाकीनी वबन सबीली वसाइलीन व फिर रकाब, ये सूरत अलबकरा की आयत है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को अपने रिश्तेदारों पर खर्च करने का जो हुक्म दिया, लन तनालुल बिर्रा में वो वाकया आपको याद होगा उस आयत की तफसीर में, कि हजरत अबू तलहा ने जब यह आयत सुनी तो उन्होंने अपना जो बरहा का बाग था वो पेश किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा महबूब तरीन बाग है। और वो बाग था जिसमें मीठे पानी का चश्मा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर वहां जाया करते थे। तो वो जब ले आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि तुम इसे अपने रिश्तेदारों में तकसीम कर दो। उन्होंने उसको अपने चचाजाद भाइयों में तकसीम किया। अब चचाजाद भाइयों का रिश्ता अमूमन ऐसा रिश्ता होता है कि जिसमें कुछ न कुछ जालसीज बाजुकात और ऐसी फीलिंग्स आ जाती हैं, क्योंकि अमूमन जो खालाजाद होते हैं ना वो निस्बतन करीब होते हैं चचाजाद के, क्योंकि माँ जो होती है ना वो जोड़ती है, तो वो अपने बहन भाइयों से जोड़ती रहती है। लेकिन अगर थोड़ी सी भी शौहर से कमी बेशी है तो वो उसके बहन भाइयों की तरफ मैलान कम रखती। कुदरती तौर पर मालिक तो खातून खाना ही होती है रिश्तों के जोड़ने और तोड़ने वाली भी, क्योंकि बच्चे ज्यादातर किसके साथ होते हैं, माँ के साथ ही होते हैं ना। वही बता रही होती है कि कौन तुम्हारा क्या लगता है, कैसा है, कौन अच्छा है कौन अच्छा नहीं, अच्छे बुरे की पहचान भी। बाप के पास अमूमन इतना वक्त है तो, और बाप बातें भी तो कम करते हैं ना बच्चों के साथ, इसीलिए शायद अल्लाह ने बोलने की खूबी जो है वो औरत को दी है, ज्यादा बातें करने का शौक भी, क्योंकि बच्चों की तरबियत हो नहीं सकती उसके बगैर कि आप उनके साथ कम्युनिकेट करें। कम्युनिकेशन से एक दूसरे के हालात का पता चलता रहता है, और बाज़ वक़्त जब खामोशी होती है तो कोई वजह ना भी हो तो इंसान समझते शायद कोई नाराज है हमसे, छोटी मोटी बोल चाल से वाकई वो तरोताजा और शादाब रहते हैं ताल्लुकात और बाग हरा भरा रहता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्तेदारों को देने का दोहरा अजर बताया। आपने फरमाया सदकतु अलल मिस्कीन सदका, मिस्कीन पे खर्च करना सिर्फ सदका है। वही अला ज़िर रहम सिंतान, और रिश्तेदार पे दोहरा अजर है, सदका व सिला। तो इससे क्या पता चलता है कि पानी देने में सिर्फ सलाम दुआ या सिर्फ बातें ही काफी नहीं, बल्कि हकीकी मानों में फायदा पहुंचाना, फैज पहुंचाना जरूरी है, जरूरियात का पूरा करना जरूरी है। अमूमन जब कोई शिकायत किसी से सुनते हैं तो हम जो सामने वाला होता है उसके साथ मिल जाते हैं, हम कहते हैं हाँ हाँ वाकई तुम ठीक कर रहे हो, फलां भाई बहुत खराब और कोई जरूरत नहीं ऐसे लोगों से मिलने की, और तुम बिल्कुल ठीक कर रहे हो। तो ये मशवरा अच्छा था कि चलो अगर वो नहीं करते तो तुम कर लो, तुम करोगे तो वो भी करेंगे। और बाज़ वक़्त ऐसा भी होता है कि दूसरा शख्स जान के नहीं कर रहा होता ऐसे, वो भूल जाता है, अब वो भूल गया, अब उसको उस भूलने को माफी नहीं करता। बसा वक़्त ऐसा भी होता है कि बड़े ये तवक्को रखे होते कि छोटे आगे बढ़े, और छोटे ही चाहते हैं कि बड़े शफकत फरमाए, तो वो फिर कोई भी आगे नहीं बढ़ता और बात इसी तरह बिगड़ी रहती है। अच्छा, इसमें यह है कि कई मजलिसें ऐसी होती हैं कि वो मसनून नहीं होती, लेकिन फिर रिश्तेदारी का मामला होता है। वैसे किसी ने 40वां रखा हुआ खानदान में, एक तो यह है कि आप कहें जी 40वां और मैं नहीं आ रही, और दूसरा यह है कि आप उन्हें कहें कि मैं इस शर्त पे आऊंगी जब मैं आपको ये बताऊं कि इस्लाम में मरने जीने के आदाब क्या हैं, और वहां पर आप जाकर बताएं और अच्छे तरीके से ये भी बता दें कि इसका कोई सुन्नत में वो नहीं है। बहुत से ऐसे 40वें थे जहां बैठ के मैंने 40वें के खिलाफ बात की और लोगों ने समझा और माना, तो ऐसे मौके से फायदा उठाएं, वरना लोग जमा नहीं होते। अगर आप अपने घर में दर्स बुलाएंगे ना तो 4 लोग आएंगे, और जहां 400 इकट्ठे हैं वहां क्यों नहीं फायदा उठाते जाके। बाज़ लोग इसके खिलाफ होते हैं कि नहीं आप बिदत में शरीक होते हैं और ऐसे मौके पे ये नहीं करना चाहिए, अरेंज तो नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर कोई अरेंज कर चुका है तो उस मौके को हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। बेशुमार लोगों को मैं ऐसे लोगों को जानती हूँ कि जिनको मैंने ऐसी मजलिसों में जाके पकड़ा, क्योंकि वो जमा थे वहां, सुनाया और उन्होंने सुना और उन्होंने अपने तरीके बदले, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दावत और तबलीग का तरीका था वो क्या था, क्या आप मेलों में बाजारों में ग्रोहों में कबाइल में हर जगह नहीं जाते थे? हर जगह जाते थे और जाके अपना पैगाम पहुंचा के आते थे। तो जब तक पैगाम उन तक पहुंचेगा नहीं तो दूर से बैठ के हम कता ताल्लुक ही करके बैठ जाए कि नहीं चूंकि तुम ये करो लिहाजा हम नहीं आ रहे, नहीं आप उन्हें कहें कि यह है तो गलत मगर मैं आपको आके बताऊंगी कि असल क्या है। ये जो लफ्ज छिजना है ना, इस पर मैं बाद में भी गौर कर रही थी
الرحم شجنة من الرحمن, आप यू कह सकते हैं कि रहम जो है इसकी जड़ रहमान है, रहमान से है, यानी वहीं से निकला है। जैसे जड़ निकलती है ना, बीज से एक जड़ बाहर आ जाती है, तो रहमान लफ्ज से ही जड़ निकली हुई है रहम की। रहमान से लफ्जी इश्तराक है, जाती नहीं, यानी लफ्ज रहमान ही से रहम निकला हुआ है, यानी उसी की शाख है, उसी की जड़ है। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته